बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल है सबका। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। सर्दी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, सीने की जकड़न, ये सब आम हो रहा है आजकल। तो इसके लिए मैं आपको बताऊंगी सिंपल सा कलवंजी का कहवा। ये बिल्कुल छोटे छोटे से बीज होते हैं और प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कलवंजी में मौत के सिवा हर मर्ज़ की शिफा है। तो चलिए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत सिंपल और जल्दी बन जाने वाला कहवा है ये। तो इसके लिए मैंने 4 कप पानी ले लिया है। मुझे थोड़ा ज़्यादा बनाना था इसलिए मैं ज़्यादा पानी ले रही हूँ, क्योंकि मैं इसको सर्दियों में ज़रूर बनाती हूँ अपने लिए, बच्चों के लिए। ये बहुत फ़ायदा देता है खांसी में, नज़ला ज़ुकाम में। तो इसमें जब पानी बॉयल होना शुरू हो जाए तो हम इसमें डालेंगे 2 टीस्पून कलवंजी। यानी कि अगर हम 1 कप बनाएंगे तो हम ½ टीस्पून कलवंजी का डालेंगे। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फिर हम इसको तकरीबन 10 मिनट के लिए पकाएंगे। तो ये कहवा हमारा रेडी हो चुका है। उसका कलर भी चेंज हो गया है। आप चाहें तो इसमें खुशबू के लिए सब्ज़ इलायची डाल सकते हैं। और मुझे भी सर्दी की वजह से काफ़ी फ्लू हो गया था, तो मैं अपने लिए बना रही थी, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर किया जाए। जब कहवा रेडी हो जाए तो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चीनी या हल्का सा नमक डाल के इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में 2 बार इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। और आज की ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।